हाउ टू मेक अ लेडी फिंगर, देखते हैं कैसे बनाते हैं। लो भिंडी मसाला भिंडी। लो देखो भाई साहब, ये कटिंग लेडी फिंगर बीच से कटवाना, ये तेल में फ्राई करेंगे। धनिया, हरी मिर्च, देगी मिर्च, हल्दी, जीरा पाउडर, सब चीज़ ऐड करके इसे जो हमने भिंडी फ्राई किया उसमें ऐड करेंगे। लो उसके बाद हल्की सी टमाटो ऑनियन का ग्रेवी बना लेंगे, उसमें ऐड कर देंगे इसे फ्राई करा हुआ भिंडी। तो इसके बाद हल्की सी ग्रेवी टाइप में भुना हुआ मसाला भिंडी